सो है फ्रेंड, जैसा कि आप सबने थंबनेल में देखा कि आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आखिर क्यों चंद्रमा पर नहीं सुनाई देती है एक दूसरे की आवाज। तो चलिए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों, जैसे कि हम लोग को पता है कि चंद्रमा से जुड़े कई ऐसे रहस्य हैं जिनके बारे में वैज्ञानिक जानने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तक चंद्रमा के बारे में कई हैरान कर देने वाली जानकारियां सबके सामने आई है और दावा किया जाता है कि चंद्रमा की मिट्टी में कई तरह के खनिज है। इसकी वजह से दुनिया की कई एजेंसियों की इस ग्रह पर नजर है। चांद की सतह पर पानी होने के भी सबूत मिल चुके हैं एंड वैज्ञानिकों का मानना है कि चांद पर जीवन के सबूत भी मिल सकते हैं। हालांकि इसकी राह में एक सबसे बड़ा रोड़ा है। वजह यह है कि चांद पर एक दूसरे की आवाज को नहीं सुना जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसके पीछे की वैज्ञानिक वजह क्या है यह आज हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों, धरती पर हम बोलकर एक दूसरे से कुछ कहते हैं, सामने वाला हमारी आवाज सुनकर उसी आधार पर जवाब देता है। अगर कोई नहीं बोल पाता है तो उसकी बातों को समझ पाना बेहद मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, इसके पीछे की वजह यह है कि दरअसल किसी भी ध्वनि यानी आवाज को एक दूसरे तक पहुंचने के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है। आप इस तरह समझ लीजिए कि अगर बिजली का तार कहीं पर कटा है तो बिजली दूसरे स्थान पर नहीं पहुंच सकती है। ठीक इसी तरह ध्वनि को भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है। वह माध्यम ठोस, द्रव या गैस कोई भी हो सकता है। धरती पर आवाज को गैस एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने का काम करती है और जहां पर गैसें नहीं होती है वहां किसी तरह की आवाज को नहीं सुना जा सकता है। चांद पर भी यही स्थिति है। जी हाँ दोस्तों, चंद्रमा पर नहीं है वायुमंडल। वैज्ञानिकों के मुताबिक चांद पर वायुमंडल मौजूद नहीं है। इसकी वजह से वहां पर किसी तरह की कोई गैस उपलब्ध नहीं है। चूंकि वायु आवाज को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाती है, चंद्रमा पर वायु नहीं होने से ध्वनि एक दूसरे तक नहीं पहुंच पाती है। इसकी वजह से ही चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री एक दूसरे की आवाज नहीं सुन सकते हैं। दोस्तों, ध्वनि एक ऊर्जा का रूप है जो तरंगों के रूप में होती है। तरंगे हमारे कान में कंपन पैदा करती है जिससे सुनाई देता है। वैज्ञानिक चंद्रमा पर रेडियो तरंगों के माध्यम से एक दूसरे की आवाज को सुनते हैं। तो दोस्तों, ये रही हमारी आज की वीडियो एंड होप दैट आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एंड अगर वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन स्टे हेल्दी, स्टे सेफ एंड टेक केयर।